अल्लाह। अब बैठ। जी मुझे प्रोफेसर साहब ने सर्जरी का कह दिया था। एक बंदा अगर बैठते ही अगर लेट जाए और कुछ कर ना पाए, कुछ कमा ना पाए, अपने बच्चों ना हाथ खेल ना पाए, तो बंदे दी की हालत होएगी। डिप्रेशन वैसे ही अदा कर देंदा। मैं काफ़ी अच्छा बेहतर फील कराया वा शुक्र है खुदा दा कि तुसी मैनू मिल के और तुसी मेरी रहनुमाई की।